फिर कोई काम कर ले। بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم حبيب الله سبسي أولى हमारा नबी सबसे औला हो वाला हमारा नबी सबसे बाला हो वाला हमारा नबी अपने मौला बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले शम्मा बोले कर आया उम्मीदवार कौंसलर भारती जनाबे कायदे मोहतरम जनाबे जफर अनवर साहब चौधरी आरव साहब और बाकी मौजीन पनियाम अरनो पेंडा सबको अस्सलाम वालेकुम। जनाब आली आज इस कार्नर मीटिंग के इंतजार पर मैं अलियान पेंडा का नियाई भी मशकूर हम सब का एक ही मिशन है कि हम जितनी लोकल काउंसिल हैं उनमें कामयाबी हासिल करें और सबका 30 साल का गंद भी साफ करें। और मेरे ख्याल में एलियान ने लदड़ पनियाम को मजीद तावन करना चाहिए ताकि फ्यूचर में हम इस गंद को मुकम्मल तौर पर साफ कर दें। और हमारी हमायत का ऐलान किया है, शुक्रिया। आज की इस तकरीब के रवा दवा जिन्होंने इस तकरीब के लिए बड़ी मेहनत की और उन्होंने मुनकिद करी हाजी मनीर साहब स्टेज पर आए हाजी मनीर
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين ہمارے تاج محترم ظفر انور صاحب اور ہمارے مہمان رحمان زمان اور چودھری انصر اصغر صاحب معزز علاقہ اور مرکزی قادین تاریخ انصاف انڈیال میں موجود میرے قابل احترام بزرگ بھائیوں اور نوجوان سب کی سلام خیریت میں سلام ہو. سب سے پہلے میں تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر ہماری حوصلہ افزائی فرمائی ہے, جس کے لیے میں دل کی تاغ رہیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. باقی ہمارے علاقے کے بے شمار مثال ہیں جن سے ہم اچھی طرح واقف ہیں. انشاءاللہ اگر زندگی نے وفا کی تو آپ بھائیوں تمام مسائل حل ہوں گے. اس سے قبل بھی آپ ووٹ کا استعمال کرتے رہے ہیں, اب آپ فرق محسوس کریں گے. میں ظفر انور صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ اب لوگ جو اس بنڈال میں موجود ہیں ہماری قیمتی سرمایہ ہے. آخر میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ سے جس حد تک ہو سکے اپنے دوستوں اور عزیزوں سے بھی پی ٹی آئی کو ووٹ کاسٹ کروائیے, اور ہماری جماعت سے بھی وارڈ سے الیکشن لڑتے ہیں, آپ لوگ نے بلے پر مور لگانی ہے, پی ٹی آئی باری ایکسپیس الیکشن جیت سکتے. انشاءاللہ آپ کے ووٹ میں تبدیلی آئے گی. میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ سب مہمانوں کا, جزاک اللہ خیر. جلال کے اس بابرکت نام سے جو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے. 1947 کے بعد پاکستان کے برد وجود میں آنے کے بعد ہم تک پہنچ گیا کشمیر, مگر پاکستان 75 سال سے آج تک انہوں نے قوم کا پیچھے لگایا اور یہ 5 مسئلے حل نہیں کر سکے. اور میں آنے والے تمام دوست مہمانوں کو خوش آمدید کرتا ہوں پنڈال میں. میں جناب ظفر انور صاحب جو میرے قائد بھی ہیں, میں موسٹ ویلکم خوش آمدید کہتا ہوں. ووٹ تو ہم ڈالتے ہیں, 2013 میں ڈالے, 2018 میں ڈالے, 21 میں ڈالے, ووٹ دن بھر ہم ایک سدگڑی میں ڈالتے ہیں اور نتیجہ شام کو کسی اور طرف آتا ہے. کشمیر کے ساتھ آنے والے مہمانوں کو خوش آمدید, خوش آمدید. تو بات ہو رہی تھی ہمارے مسائل کی, جو بھی آتا ہے وہ اسی بات سے کام کو شروع کرتا ہے. ہم اسپتال بنائیں گے, ہم روڈیں بنائیں گے, ہم کام کریں گے, اور اسی بات پر ختم کر کے وہ پھر چلا جاتا ہے. دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, مڈل کلاس سے نیچے جو کارگر ہوتے ہیں وہ اپنے قائد سے دل کے ساتھ کے محبت کرتے ہیں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا روڈوں پر, ہوٹلوں پر, گلیوں میں, دکانوں پر جھگڑے ہوتے ہیں کارکنوں کے. وہ جھگڑے کرنے کا ایک ہی مطلب ہوتا ہے کہ وہ اپنے کارکن کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں, وہ دل سے چاہتے ہیں, وہ دل کی بات کرتے ہیں. جب ان کے خلاف کوئی بات کریں تو وہ برداشت نہیں کرتے اور اس پہ جھگڑا ہوتا ہے. اور یہ جھگڑے اسی بات پر آتماس کرتا ہوں کہ آپ چودھری انصر اصغر صاحب امیدوار وارڈ نمبر 5. آج کی اس پروقار تقریب کے مہمان خصوصی سینئر نائب صدر آزاد کشمیر تحریک انصاف چودھری ظفر انور صاحب اور ان کے ساتھ سٹیج پر بیٹھے ہوئے چودھری عارف صاحب, چودھری نمبردار نعمان صاحب اور اس پنڈال میں بیٹھے ہوئے میرے بزرگ و بھائیو, السلام علیکم. آج کی اس تقریب کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ الیکشن کوئی دشمنی کا الیکشن نہیں ہے, یہ سب بہن بھائیوں, چاچا ماما پوپا کا الیکشن ہے. سب ناراضگیوں کو بالا طاق رکھ کر وارڈ کے اجتماعی مسائل پر ہم سب ایک ہیں اور ہم سب کے ایک ہی مسائل ہیں. میرا بھی الیکشن میں آنا اس بات کی دلیل ہے کہ میں پورے ذوق کے ساتھ وارڈ کے کام کروانا چاہتا ہوں. پچھلے دنوں کچھ تقریبات میں اس بات کا ذکر ہوا
कि हम काम करवाना चाहते थे और हमें रोका गया। मैं पूरे जोर के साथ 110% दावे के साथ कहता हूं कि इस बात में कोई सदाकत नहीं। काम करवाने वालों का की नीयत पर शक हो सकता है, उनकी अपनी गलतियां किसी दूसरे पर थोप देना कोई दानिशमंदी नहीं। यूनियन काउंसिल की नुमाइंदगी मेरे भाई नंबरदार नुमान साहब कर रहे हैं, पढ़े लिखे और साफ दो इंसान हैं और इंशाल्लाह कामयाब होकर आपके मसाइल आपकी दहलीज पर हल करेंगे। वार्ड के लोग बहुबी जानते हैं कि मैं किरदार के हवाले से कैसा आदमी हूं। अगर मेरी बात पर एतमाद है और एतमाद है आप, तो वार्ड से पीटीआई को वोट दें। मैं अपने मामू हाजी पिन्नू साहब, हाजी मनीर हुसैन साहब का तहे दिल से शुक्रगुजार हूं जिन्होंने आज इस प्रोग्राम का एहतमाम किया और मेरे लिए इंग्लैंड से यहां तशरीफ लाए। मैं आप सब दोस्तों का, भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप यहां पर तशरीफ लाए। शुक्रिया। असमान गली साहब ने अपना टाइम जो है वो चौधरी जफर अहमद साहब के लिए वक्फ कर दिया और अब मैं दावत खिताब दूंगा चौधरी नबान नबरदार साहब को, जो उम्मीदवार डिस्ट्रिक्ट काउंसिल भी है और तालीम से स्टेज पर आए अपने ख्याल नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले स्टेज पर बैठे हुए तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ, चौधरी जफर अहमद साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, उसके बाद चौधरी मनीर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज ये तकरीब सजाई, अपने अंकल चौधरी असगर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, बाकी जितने भी फर्दन फर्दन साहब का नाम लेना मुश्किल है, बिलखसूस अहलियाने लद्दर पेंडा का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज ये महफिल सजाई। उसके बाद सबको बताना चाहता हूं कि मोदिया लदर इससे पहले भी पीटीआई का गढ़ था और आज भी पीटीआई का गढ़ है। इस मोदिया में चंद रोज कबल एक जमात ने मीटिंग की और उन्होंने लदर को फतह करने के खोखले दावे किए और आज हमारे साबित कर दिया ताकि लदर में तामीर और तरक्की हो सके। हम कोई हवाई ऐलानात नहीं करते। मैं तहरीक इंसाफ का नामजद उम्मीदवार ब्रैड डिस्ट्रिक्ट काउंसिल हूं। मेरे साथ मेरी जमात का असासा चौधरी जफर अहमद साहब की सूरत में मौजूद है। चंद रोज कबल यहां लोगों से कहा गया कि आप छोटा वोट एक जमात को दें और दूसरा वोट दूसरी जमात को दें। आप ऐसे करें, छोटा वोट एक जमात को दें और दूसरा वोट दूसरी जमात को दें। अब अहलियाने लदड़ उनकी बातों में आने वाले नहीं, अहलियाने लदड़ उसको वोट देंगे जो उनके शाना बशाना खड़ा होगा, जो उनके मसाइल हल करेगा। अहलियाने लदड़ अब किसी फर्द वाहिद के कहने पर वोट नहीं देंगे। अहलियाने लदर अगर वोट देंगे तो अपने जमीर की आवाज पर वोट देंगे। मैं लदर के जो आपके मसाइल हैं, जैसे आपकी लदर की मेन सड़क है, इसके अलावा भी जितने आपके मसाइल हैं सबसे बाखूबी वाकफ हूं। इंशाल्लाह ताला मेंबर जिला काउंसिल बनने के बाद लदर के मसाइल तरजीह बुनियादों पर हल करूंगा। बाकी आखिर में मैं इतना कहना चाहता हूं कि वोट देने से पहले एक बार अपने दिल से पूछ लीजिएगा कि पन्याम के लिए कौन बेहतर है, लदर के लिए कौन बेहतर है। 8 दिसंबर को बल्ले पर मोर लगाकर मुझे कामयाब करें, चौधरी अंसर असगर को कामयाब करें, चौधरी जफर अनवर के मिशन को कामयाब करें, इमरान खान को कामयाब करें। इसी के साथ ही इजाजत चाहूंगा। आपके और हमारे दिलों की धड़कन, शोला बयान, देखती आंखों, सुनते कानून चौधरी मोहम्मद आरफ साहब को कि वो स्टेज पर आए और अपने ख्याल का इजहार करें। चौधरी मोहम्मद आरफ सुलेल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाह मिन शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
सीनियर नायब सदर साबिक उम्मीदवार असम्बली LA2 चेक सवारी जनाब चौधरी जफर अनवर साहब आज जो तकरीब के मेहमान खुसूसी भी हैं, यूनियन काउंसिल पनियाम से डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर के उम्मीदवार नुमान जमान साहब, वार्ड 5 से अंसर असकर साहब जी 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 जी, हाजी पिन्नू साहब जी, चौधरी मनीर साहब जिन्होंने ये महफल आज सजाई, जुबैर साहब यहाँ से लद्दड़ में लद्दड़ से मौजूद हैं, बाकी दोस्त अहबाब स्टेज पे बैठे हुए पंडाल में अस्सलाम वालेकुम। मैं इंतहाई मुख्तसर वक्त में सिर्फ 2 और 3 बातें ही करूँगा, शायद पहली दफा ही हमें मौका मिल रहा है पनियाम यूनियन काउंसिल में अपनी तकरीब मनाकर कर रहे हैं। चलो ठीक ठीक, तो वोट हमने 8 दिसंबर को देना है। वोट क्या है इसी पे मेरी बात होगी। वोट अल्लाह की तरफ से आपके पास अमानत है और अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि आपको अमानतें दी जाएं तो उनमें खयानत ना करो। जब खयानत करेंगे तो इसका मकसद है हिसाब ही देना पड़ेगा अल्लाह के हाथ में। और खुसूसन वोट जब हम देते हैं और उसको अमानत डिक्लेयर करते हैं और अल्लाह के हुक्म को मानते हैं तो फिर इसका मकसद यह है कि आप वोट देने से अपना और अपने बच्चों का मुस्तकबिल उसके हाथ में दे रहे हैं कि उसी ने पॉलिसियां बनानी है, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर बने, चाहे स्कूल बने, चाहे हेल्थ बने, चाहे अनएम्प्लॉयमेंट को मीट करे, चाहे आपके लिए अमन कायम करे, तो उसी के हाथ में आपने अपनी तकदीर देनी है जिसको आपने मोर लगानी है। और ये दो चीजें भी तय होगी कि वो अमानत है और अमानत में खयानत भी नहीं करनी, अल्लाह ने कह दिया है, तो फिर किसको वोट देना चाहिए। मेरा नुकता नजर यह है कि वोट देते वक्त 3 चीजों को मद्देनजर रखना चाहिए। और वोट कहता यह है कि आप गवाही देते हैं, गवाही सच्ची देनी चाहिए। गवाही अगर नाजायज देंगे तो यह गुनाह में शामिल है। दूसरी बात, वोट से सिफारिश होती है, सिफारिश जायज होनी चाहिए, नाजायज सिफारिश गुनाह है। तीसरा, वोट आपको वकील चुनने का मौका फराहम करता है और वकील सच्चा चुनना चाहिए। अगर आप वकील झूठा चुनेंगे तो उसका खमियाजा आप खुद भुगतेंगे। मेरा मानना यह है एज ए सियासी वर्कर पिछले 37 साल से जदोजहद में होते हुए कि बहुत सारे ऊंच नीच देखते हुए हमने दुरुस्त फैसला किया कि पिछली दफा जिसको हमने वोट दिया असेंबली के लिए उसमें ये तमाम जो सच्चाइयां हैं या खूबियां हैं वो मौजूद थी। यानी जफर अनवर को हमने हल्का नंबर 2 किए लिए मुंतखिब किया, अपनी वोट दी, वो तीनों जायज चीजें जो अल्लाह ने हम पे रिस्ट्रिक्शन लगाई थी उनको हमने कमा हक्कोहू पूरा किया। जब किया तो बात जीत हार की नहीं है, इसको अल्लाह कैसे फिर कबूल करता और अल्लाह कैसे इसको मोर सख्त करता है, उसकी सबसे बड़ी निशानी यह है कि जब हम यहां पर मौजूद हैं तो मैं आपके गोशे गुजार करना चाहता हूं कि यहां से ठीक 1000 गज उस तरफ चौधरी अब्दुल मजीद साहब का घर है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, अल्लाह ताला उनकी मजीद उम्र लंबी करे। उन्होंने क्या किया हमारे साथ, पनियाम और लद्दड़ पेंडा के साथ क्या किया, ये किया कि जब उन्होंने यूनियन काउंसिल पनियाम को खत्म कर दिया। एक अपनी आइडेंटिफिकेशन होती है किसी यूनियन काउंसिल की, वहां से डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर बनता है, वहां से काउंसिलर बनते हैं, वहां से चेयरमैन बनता है, वहां से वाइस चेयरमैन बनता है, वहां पर जो मखसूस सीटें होती हैं वहां पर लोग मुंतखब होते हैं। इसका मकसद है आप लोगों को कुछ डिलीवर कर रहे होते हैं उनके जरिए, तो अगर ये आप खत्म कर देते हैं तो आप उन लोगों के फिर दोस्त हुए या दुश्मन हुए, इसका मकसद है दुश्मन हुए। और चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने वो केस लड़ा, जाके तमाम कवायद दिए और मुझे वो सुनने वाला कहता है कि आप जो फिगर दे रहे हैं ये दुरुस्त हैं मगर हम मजबूर इसलिए हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर है और वो कह रहे हैं इस यूनियन काउंसिल को खत्म किया जाए, तो ये यूनियन काउंसिल खत्म हो गई। इसलिए आज जो इलेक्शन लड़ रहे हैं उनसे पहला सवाल ये है कि आप इलेक्शन लड़ रहे हैं किस तरह लड़ रहे हैं। ये यूनियन काउंसिल खत्म हो चुकी थी, चौधरी मजीद खत्म करवा चुका था,
तो आज अगर आप यहाँ पर इलेक्शन लड़ रहे हैं तो इसके पीछे कोई कहानी होगी, इसके पीछे किसी ने जद्दोजहद की होगी, इसको किसी ने बहाल करवाया होगा, तो जरा उसको भी तो देख लेना। मैंने ये बात जब की कि जब आप वोट देते हैं तो वोट जीत हार को एक साइड पे रखते हैं, आपने अपना काम उस अमानत को खयानत के बगैर कर दिया। तो जफर अनवर साहब जब हमारे हाथ में ये बात आई कि हम यूनियन काउंसिल पनियाम को बहाल करवा सकते हैं, अल्लाह को गवाह बना के कहता हूं मैं उनकी तरह कुरान झूठे नहीं उठाता कि पूरा एड़ी चोटी का जोर लगाया चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने और यहां से एक रिटायर्ड चीफ जस्टिस ने कि यूनियन काउंसिल पनियाम बहाल ना हो। मगर मैं फिर कहता हूं, आपके सामने कहता हूं कि हमने वोट दुरुस्त आदमी को दिया और ये जफर अनवर साहब ने दिन रात एक करके यूनियन काउंसिल पनियाम को इसको बलता रखते हुए कि कल वहां से मेरे काउंसिलर बनेंगे, मेरे डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर नहीं बनेंगे, इसलिए यूनियन काउंसिल बहाल करवा दी कि वहां से चेयरमैन और यूनियन काउंसिल से एक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बन के जाके नुमाइंदगी करेगा मीरपुर के अंदर। तो ये होता है कि वोट अगर आप दुरुस्त आदमी को देंगे तो वो फिर आपके जो हकूक हैं उसका ख्याल रखते हैं। मुझसे किसी ने पूछा कि आप यूनियन काउंसिल जीत जाएंगे, ये यूनियन काउंसिल पनियाम बहाल कर रहे हैं। मैंने कहा जमीनी हकायक पहले देखूं तो हम हार जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर उनका बन जाएगा। कहते तो वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जब आप उनका बना रहे हैं तो आप यूनियन काउंसिल क्यों बना रहे हैं? कहते काउंसिलर आपके सारे जीत जाएंगे। मैंने कहा कोई रिजल्ट नहीं नजर आता है कि शायद वो जीत जाए क्योंकि उन्होंने 236 वोट लिए थे हमसे ज्यादा। तो कहते चेयरमैन उनका बनेगा तो आप डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर क्यों फिर डिस्ट्रिक्ट यूनियन काउंसिल बहाल करवाते हैं? मैंने कहा आप अपने पेट से सोचते हैं जबकि जफर अनवर पेट से नहीं सोचता, लोगों की हकूक की हिफाजत करते हुए आने वाले बच्चों के मुस्तकबिल की सोचता है कि वो यूनियन काउंसिल बाहर हो और वहां से डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर बन के नुमाइंदगी जाकर मीरपुर करे और वहां से चेयरमैन बन के यूनियन काउंसिल पनियाम की नुमाइंदगी करे कि वहां पर यूनियन काउंसिल पनियाम में जो चेयरमैन बनेगा वो ठीकरिया से नहीं बनेगा, वो तंगदेहों से नहीं बनेगा, पनियाम का नुमाइंदा होगा। तो मेरा कहने का मकसद यह है, ये तस्दीक करना जरूरी था कि आपके पास 3 दिन है, 3 दिन में उनसे सवाल पूछे कि आप जो यूनियन काउंसिल है ये आपके लीडर ने बहाल करवाई है या जफर अनवर ने इसको बहाल करवाया है। जब मैं आपको वोट का कहता हूं कि वोट अमानत है और इसमें खयानत नहीं करनी और अल्लाह ने कहा कि जो खयानत करते हैं वो गुनाह कबीरा करते हैं, तो ये वोट इन लोगों को 5 मेंबरों का नहीं है, ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर का नहीं है। जब आप तकदीर नीचे से देते हैं तो वो नीचे से होते होते उस जगह पर पहुंचती है जिसने मुल्क चलाना होता है। आखिरी बात करके आपसे ज्यादा चाहूंगा, ये वोट अंसर का नहीं है, ये सरफराज का, मजाहिद का नहीं है, ये शिराज का नहीं है, ये नुमान जमान का वोट नहीं है, ये आप वोट दे रहे हैं किसी जमात को। अब आपने फैसला करना है, आपने जमीन से पूछ के ये फैसला करना है कि ये जो हम वोट देने जा रहे हैं और अंदर जाकर मोहर लगाने लगे हैं ये क्या सऊद को देने जा रहे हैं या चौधरी मजीद को देने जा रहे हैं, या चौधरी मजीद को देने जा रहे हैं या आसफ अली जरदारी को देने जा रहे हैं? ये वोट आसफ अली जरदारी का है। अब आपने फैसला करना है किसी चोर को देना है, किसी अचक्के को देना है। अगर आप वोट इस तरफ डालेंगे तो वोट जफर अनवर की तरफ नहीं जाएगा, ये वोट जाएगा इमरान खान के पास कि उसकी पार्टी को, उसके विजन को, उसके नजरिए को, उसकी सोच को आप प्रवान चढ़ाने लगे मोर के जरिए कि हमारी सोच और नजरिया ये है। तो जो इस वक्त इमरान खान हकीकी आजादी की जंग पूरे पाकिस्तान में इन माफिया के खिलाफ लड़ रहा है, जो सालों साल एक दूसरे को गुंडा, चोर, बदमाश और गद्दार कहते रहे, आज उसके डंडे की वजह से सारे एक ही टोकरे में बैठ के उसके खिलाफ लड़ रहे हैं। तो ये वोट इमरान खान को जाएगा, ये ऐसे ही नहीं है कि 8 दिसंबर को आएगा आप वोट डालेंगे और शुगल शगल करके वापस आ जाएंगे। इसलिए मेरे भाइयों जो 3 दिन आपके पास रहते हैं, मुझे यकीन है कि ये जो मैंने आपको बातें बताई हैं इन पर खुद अमल तो करेंगे ही, जो सुनने वाले वो अमल करेंगे ही, जो रहते हैं उन तक भी बात पहुंचाएंगे कि ये यूनियन काउंसिल पनियाम जो है ये सारा क्रेडिट अल्लाह के बाद जफर अनवर को जाता है कि इसने यूनियन काउंसिल को बहाल करवाया
जिसने यहाँ पर 1975 से सियासत की, उसने इस यूनियन काउंसिल को खत्म करवाया। और उसकी ताजा तरीन मिसाल अगर कोई मुझसे पूछेगा ऑथेंटिकेशन, तो यूनियन काउंसिल पनियाम का हिस्सा था ठीकरिया दमयाल भी, तो उसको भी डी नोटिफाई करवाया था उन्होंने, तो वो डी नोटिफाई रहा, तो वो तैयारी करते रहे कि हम डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर का इलेक्शन लड़ेंगे। जब पता चला कि डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में यूनियन काउंसिल पनियाम में हम नहीं है, हमारा जो नोटिफिकेशन है वो यूनियन काउंसिल से होके म्यूनिसिपल कमेटी में चला गया है, तो वो इलेक्शन काउंसिलरी का लड़ रहे हैं। इसके पीछे उसकी सिर्फ एक साइकी थी चौधरी अब्दुल नजीर की। आखिरी बात करके इजाजत चाहूंगा, क्योंकि मैं वहां पर सियासत करता था, वहां पर यासर करता था, सऊद सियासत करता था, उस ठीकरिया में रुपयाल होटल और नशीमन होटल वाले करते थे। उसका यह था कि इस इनको सियासी तौर पर काउंसिलरी लेवल पर ले जाऊं मैं, ताकि ये उधर काउंसिलर ही बनते रहे, उधर ऊपर की तरफ ना जाए। ये है उसकी सोच, और उस सोच को आखिरी आखिरी दफन करते हुए बात करते हुए मैं इजाजत चाहूंगा कि इस यूनियन काउंसिल में चौधरी अब्दुल मजीद ने पीपल्स पार्टी को टिकट क्यों नहीं दिया? वो जीते हुए थे तो हक बनता था कि वो पीपल्स पार्टी को टिकट देते। यासर मुमताज ने यहां पर जो काम किया पीपल्स पार्टी के, आपसे ढकी छुपी बात नहीं है, नौजवान है, टैलेंटेड है, चौधरी मजीद ने उसको टिकट क्यों नहीं दिया? इसलिए कि वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिलर बन जाए, बन के इसके बाद उसके बेटे के लिए वो थ्रेट बनेगा। तो उसने इतनी जबरदस्त साजिश की, ना वो जमात इस्लामी के हैं ना वो पीपल्स पार्टी के हैं, जिन्हें उन्होंने कहा जी आप इलेक्शन लड़े, और यासर को कहा आप इसके पीछे चले। ये है उस बाबे की सोच जिसने हमें तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। अब आपके पास वोट है, वोट के जरिए आपने मुंतखब करना है। माना के लाख आए हमारी जात में, मगर बिकते नहीं तुम्हारी तरह हम फकीर लोग, सर कलम होकर गिरे तो और बात है, झुकते नहीं तुम्हारी तरह हम फकीर लोग। थैंक यू वेरी मच। आपके हमारे दिलों की धड़कन, हल्का दो के उम्मीदवार पाकिस्तान तारीख इंसाफ के पास चेयरमैन चौधरी जबरदस्त। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کی اس تقریب کے میزبانان حاجی بنو صاحب علی میر صاحب اور یہاں سے ہمارے کاؤنسلر کے امیدوار انصر اصغر صاحب سامنے اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے میرے بھائی تعصب صاحب، پاپا افسر صاحب، میرے بڑے بھائی عارف صاحب، ہمارے ضلع کونسل کے امیدوار نعمان زمان صاحب، شوکت صاحب، اور آج میرے ایک دوست بھائی گجرات سے رضوان بٹ صاحب، زیب بلڈرز والے، وہ بھی آج یہاں پہ اتفاقاً آئے، انتہائی خوش آمدید ان کو بھی کہتا ہوں، اور پنڈال کے اندر بیٹھے ہوئے تمام دوست احباب، ان سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور بالخصوص میڈیا کے جو دوست ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ زیادہ لمبی گفتگو میں کوشش کروں گا نہ جاؤں، اور آگے بھی میٹنگ میری شیڈولڈ ہے۔ عارف صاحب نے سمندر کو کوزے میں بند کیا، بڑی خوبصورت الفاظ میں انہوں نے اس جدوجہد کا بھی اظہار کیا جو ہم نے پنیام یونین کونسل کی بحالی کے لیے کی، جتنی مخالفت اس کے لیے ہم نے فیس کی، لیکن اللہ کی ذات نے شاید یہ عزت پی ٹی آئی کے نصیب میں لکھی تھی، اللہ کی ذات نے وہ عزت عطا کی۔ جس طرح 31 سال کے بعد آزاد کشمیر کے اندر سردار تنویر الیاس صاحب کے سر یہ سہرا سجا کہ انہوں نے بلدیاتی الیکشن کروایا، تمام جماعتیں پچھلے 31 سال میں، چاہے وہ مسلم کانفرنس کی حکومت رہی ہو، پیپلز پارٹی کی رہی ہو، یا نون لیگ کی آئی ہو، وہ سارے ان کے انتخابی منشور کا حصہ تھا بلدیاتی انتخابات، لیکن یہ سہرا بھی اللہ کی ذات نے تنویر الیاس صاحب کے سر سجایا۔ وجہ اس کی یہ تھی کہ عملو کا دار و مدار نیتو پہ ہوتا ہے، تنویر الیاس صاحب کی جنون نیت تھی، باوجود اس کے
कि वफाक के अंदर जो पीडीएम की गवर्नमेंट बैठी हुई थी, दो काम उसने करने थे, इस इलेक्शंस के लिए फंड्स भी उन्होंने मुहैया करने थे और इस इलेक्शन के लिए मतलूबा सिक्योरिटी वो भी वफाक की हुकूमत ने देनी थी, उन दोनों से उन्होंने इनकार कर दिया। लेकिन आफरीन है सरदार तनवीर इलियास साहब पे कि जो वादा कायद पाकिस्तान इमरान खान ने पाकिस्तान के अंदर और यहाँ पे हमारी पार्टी की मंशूर के अंदर कि इख्तियारात को निचली सतह तक मुंतकिल किया जाएगा, वो वादा जो इंतखाबी मंशूर का हमारा हिस्सा था उसको पाया तकमील तक पहुँचाया और मीर मुजफ्फराबाद डिवीजन में इलेक्शन भी करवा दिया। आज पुंछ डिवीजन में इलेक्शन हो रहा है, इंशाल्लाह ताला 8 तारीख को मीरपुर डिवीजन के अंदर इलेक्शन होगा। मैं सलाम पेश करूंगा मुजफ्फराबाद डिवीजन के बाशऊर लोगों को कि उन्होंने बड़े पुरमन अंदाज में उस इलेक्शन को पाया तकमील तक पहुंचाया। और ये आज़ाद कश्मीर की तारीख का वाहिद इलेक्शन है कि जिसके ऊपर किसी सियासी पार्टी ने उंगली नहीं उठाई, उसकी शफाफियत के ऊपर किसी ने उंगली नहीं उठाई। तो महदूद वसाइल के अंदर माली परेशानियों के बावजूद, सिक्योरिटी की अदम दस्तयाबी के बावजूद अपने वसाइल के जरिए इस इंतखाब को पाया तकमील तक पहुंचाया, जिसके लिए मैं खराज तहसीन पेश करता हूं वज़ीर आज़म साहब को और पीटीआई की हुकूमत को। हल्के की बात करूंगा, तकरीबन 35-40 साल से 45 साल से तकरीबन हम लोग भी चौधरी अब्दुल मजीद साहब की सपोर्ट करते रहे, आप लोगों ने भी की, अल्लाह की ज़ात ने उनको मिनिस्टर भी बनाया, स्पीकर भी बनाया और वजारत उज़्मा के बड़े मनसब के ऊपर भी फायज किया। हल्के के हालात आपके सामने, इसी यूनियन काउंसिल को देख लें आप, सड़कों के हालात, स्कूल्स के हालात, बेसिक हेल्थ यूनिट इस यूनियन काउंसिल के अंदर जो है उसके हालात, बेरोजगार नौजवानों की कसीर तादाद, ये वो तोहफे हैं जो इनके 40-45 साल की सियासत के हमें तोहफे मिले। दोस्तों बुजुर्गों, 14-15 महीने हुए हैं पीटीआई की हुकूमत बने हुए, वफाक के अंदर खान साहब की हुकूमत थी जो आज से 6-7 महीने पहले एक रिजीम चेंज के मंसूबे के तहत खत्म कर दी गई। मैं 14 महीने की अपनी हुकूमत की इस हल्के के लिहाज से कारकर्दगी आपके सामने रखता हूं और फिर खुद तकाबली जायजा लीजिएगा कि 40-45 साल एक तरफ और 14-15 महीने एक तरफ। मैं समझता हूं कि पिछले 75 सालों में इस हल्के का जो सबसे बड़ा काम हुआ है वो तहसील का बनना हुआ है, जिसका एजाज हमारी हुकूमत को अल्लाह की जात ने दिया। आपका यह हल्का तहसील बना, तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल उसकी मंजूरी चकसवारी के लिए लेके आए हम लोग, टेक्निकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन उसकी मंजूरी भी चकसवारी के लिए लेके आए, आरब साहब की तजवीज पे वाइल्ड लाइफ पार्क पोटा प्लाज के मकाम के ऊपर, चकसवारी बल्दिया के लिए रेस्क्यू 1122 की सर्विस की मंजूरी, इस्लामगढ़ बल्दिया के लिए रेस्क्यू 1122 की सर्विस की मंजूरी, इसके अलावा प्लाग का एक दरीना मसला था कि वहां पे महकमा जंगलात की जगह पे जो मुतासरीन मंगला डैम थे रेजिंग प्रोजेक्ट के तहत, उन्होंने जो मकानियत कर ली थी वो जो मजीद साहब के आशीर्वाद से की, अभी तक उनको मालकाना हकूक नहीं मिले थे, उसकी मंजूरी भी मैं लेके आया। इसके अलावा 5 बड़ी वाटर सप्लाई स्कीम्स बाशमूल भगोर के, जिसका वर्क ऑर्डर में भगोर के अंदर देखे आया, 5 बड़े कब्रस्तान इस हल्के के अंदर, 100 कनाल के ऊपर मुश्तमिल कॉटेज इंडस्ट्री के लिए जमीन, हर यूनियन काउंसिल के अंदर एक फैमिली पार्क और एक प्लेग्राउंड, इसकी मंजूरी भी लेके आया। और मैं मशहूर हूं जनाब वजीर आजम सरदार तनवीर इलियास साहब का, जो पिछले महीने हमारे हल्के में आए और आप उनकी मौजूदगी में सारे मंसूबे आपके सामने रखे गए। अमूमन इस तरह होता रहा है
अमूमन नहीं बल्कि अक्सर यही होता रहा है कि ऐलानात होते रहे और कई दफा अशरे बीत के उन ऐलानात को अमली शक्ल ना दी जा सके। यही 75 सालों में पहली दफा हुआ है कि जितने मेगा प्रोजेक्ट्स मैंने आपके सामने गिनवाए ऐलानात नहीं किए, ये मंजूरियां लेके आए। 4 अक्टूबर को वजीर आजम साहब ने नोटिफिकेशन जारी किया है चकसुआरी इस्लामगढ़ की तहसील का, और 9 अक्टूबर को तहसीलदार और एसी की तैनाती भी कर दी गई। ये अपनी नौइयत के मुनफरद काम है। अब आती है बात कि जिस सियासत को पिछले 4 दहाइयों यहां पे परवान चढ़ाया गया वो आपके सामने है। ये तहसील चौधरी अब्दुल मजीद साहब भी बनवा सकते थे, वो वजीर आजम थे। इस वास्ते नहीं बनाई गई कि उनका मिशन, उनका टारगेट ये रहा हमेशा कि वो आखिर मौरूसियत की सियासत का कौन जामन रहा, चौधरी अब्दुल मजीद साहब। यहां पे जमीनों पे ऊपर कब्जे हुए, कौन पीछे बैठा हुआ था, चौधरी अब्दुल मजीद साहब। थाने के अंदर लोगों की इज्जतें पामाल हुई, कौन जिम्मेदार था, चौधरी अब्दुल मजीद साहब। चादर और चार दीवारी के धज्जियां उड़ाई गई, कौन जिम्मेदार था, चौधरी अब्दुल मजीद साहब। दोस्तों बुजुर्गों, क्या आप एक इमाम मस्जिद को जिसके बदल का जिसके किरदार के ऊपर आपको शुबा हो, जिसके इखलाकी किरदार के ऊपर, माली किरदार के ऊपर आपको शुबा हो, उसके पीछे नमाज पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे आप? तो फिर जो किरदार चौधरी अब्दुल मजीद साहब का हो जाए उसके बेटे का, आप सब वाकफ उनको नुमाइंदा आप छूते रहे, फिर हमें अपने गिरेबानों में झांकना चाहिए। एक तरफ जितना अरसा 1934 से लेके जितना अरसा मेरे खानदान ने सियासत की, गवाह बैठे हुए यहां पे शराफत की सियासत के अलमबरदार है, किसी की पगड़ी हमने नहीं उछाली। मेरे अपने गांव में लिखा आपके ये गांव में उसको चले जाए, आज तक तफरीक नहीं हुई कि मुकामी कौन है, गैर मुकामी कौन है। हमारा मरना जीना साथ साथ, हमारा उठना बैठना साथ साथ, भरपूर तफज लोगों की इज्जत नफ्स का किया, और हम भी चले 20 साल चौधरी अब्दुल मजीद साहब के साथ, वजीर आजम बनने तक उनके साथ रहे, उसके बाद क्यों बाहर निकले। इस वास्ते जो उनका किरदार दुराने गुजारे थे उसमें देखा, ये बुरी तरह मुतासर रहा। ये यूनियन काउंसिल बने आप, मंगला डैम जब पानी भरा गया इसमें, तो उस वक्त कौन वजीर आजम था, चौधरी अब्दुल मजीद साहब। क्या इस बनियान डाइट के ऊपर एहतजाजी मुजाहरे नहीं हुए, आरफ साहब की क्या दुख है, पानी भरा गया उस वक्त चौधरी अब्दुल मजीद साहब किधर थे, 4 महीने वो इस हलके के अंदर नहीं आए जिसके वो नुमाइंदे थे, स्टेट के वजीर आजम थे। हमारा अलमिया ये है कि हमारी यादाश्त बहुत कमजोर है, हम भूल जाते हैं कि हमारे साथ इन्होंने क्या कुछ किया, और अब एक नई नुटंकी, एक नया तमाशा वो लेके आपके सामने आ रहे हैं। मुझे इल्जाम देते हैं, मेरे खानदान को इल्जाम देते हैं जी कि ये मरूसियत के कायल हैं, ये तसुबात की सियासत करते हैं, ये सरमायादाराना निजाम के कायल लोग के। आप इनसे पूछिए इनका कारोबार क्या है, इनका कारोबार सियासत है।
मैं और आप इनके लिए जीना बनते रहे, हमारे कंधों पे सवार होके ये लोग इकदार के ऐवानों तक पहुंचते रहे और फिर वहां पर जाके क्या किया, अपनी तिजोरियां भरी। ये महलात कहां से बने, कौन सा कारोबार है इनका? तो मुझे सिर्फ एक चीज का जवाब चाहिए, जो शख्स हलाल की कमाई नहीं करता, खुद उसका लुकमा नहीं खाता, अपनी औलाद को नहीं खिलाता, तो आप उससे क्या तवक्को कर सकते हैं वो क्या आपके साथ हलाल तरीके से पेश आएगा? कतल नहीं। अब वक्त आ गया है कि हमें जागना है। मैंने उस वक्त अब्दुल मजीद साहब को चैलेंज किया जब वो इकदार के अरूज पे थे, वजीर आजम वक्त थे, क्या उसका मुकाबला किया या नहीं किया? बिल्कुल किया उसका मुकाबला। आज चौधरी अब्दुल मजीद साहब जो कल इंतहाई बीमार थे, आज इस हलके की हर गली में जा रहे हैं, व्हीलचेयर के ऊपर भी जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? अपने बेटे के लिए जा रहे हैं, आपके लिए नहीं जा रहे। तो फिर हमें क्या करना चाहिए? मैंने अपना फर्ज अदा कर दिया है, उस निजाम को चैलेंज किया है, अपने कारोबार को नहीं देखा, अपनी फैमिली को नहीं देखा, रिश्तेदारी को नहीं देखा, और उस जमात को लेकर आया हूं आजाद कश्मीर के अंदर जिसको लोग तंगा पार्टी कहते थे। आज पूरे पाकिस्तान के तांगे उस तंगा पार्टी के अंदर सवार है। मुझे फख्र है कि उस कायद का सिपाही हूं जिसको दुनिया उम्मत मुसलमान का कायद कहती है। मुझे फख्र में उसका सिपाही हूं जो अपने आप को सफीर कश्मीर कहता है। और जिस अंदाज के अंदर दो चीजें उस शख्स ने अक़वामे मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म के ऊपर की, उसकी नजीर तारीख में नहीं मिलती। नंबर एक, तहफ्फुज़े नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उसने की, उस लीडर की काबिशों से हर साल अब 15 मार्च को यौम तहफ्फुज़े नामूस रसालत मनाया जाएगा अक़वामे मुत्तहिदा। वो लीडर जो रोजे रसूल पे हाजिरी देता है नंगे पैर, उसके सिपाही हम लोग। और जहां तक कश्मीर की बात है, तो क्या उसने कश्मीर की लड़ाई दुनिया के हर फोरम पे नहीं लड़ी? बिल्कुल लड़ी है। दोस्तों, बुजुर्गों, साथियों, एक गुजारिश करूंगा, आपने अपने हालात खुद बदलने, मैं जो 14 महीनों में कर सकता था वो मैंने किया, और ये सफर रुकेगा नहीं, ये जारी रहेगा। लेकिन इन 14 महीनों का 40 साल के साथ तकाबली जायजा जरूर लीजिएगा, और उसके बाद फैसला कीजिएगा कि 14 महीने किधर। जिस वक्त एक साजिश के तहत मुझे असेंबली से बाहर निकाल दिया, उसके बावजूद मेरी कारकर्दगी 14 महीने की और इनके 40 साल का इकदार उसको सामने रख लीजिए, फिर फैसला कीजिएगा कि आपके वोट का सही हकदार अंसर अस्कर इस वार्ड से बनता है और जिला कौंसिल के नौमान जमान बनता है या कोई और बनता है। उम्मीद करता हूं कि आप अपने वोट का सही इस्तेमाल करेंगे। और एक बात, इनको अपनी पार्टी में से उम्मीदवार नहीं मिला इस जनरल काउंसिल के, जिला काउंसिल के, ये वो खौफ है कि जो पीटीआई ने इनके दिलों में डाला है। इस हलके के अंदर
पीडीएम 2021 के इलेक्शंस में भी मर्ज वजूद में आया था, आज भी वो कायम है। तो बुजुर्गों दोस्तों, एक तरफ अकेली पीटीआई और दूसरी तरफ 13-14 जमातें इकट्ठी, फिर आप इंसाफ के साथ खुद फैसला करें आपके वोट का हकदार कौन। इन्हीं अल्फाज के साथ इजाजत चाहूंगा और पर यकीन कि अल्लाह की जात हमें इस यूनियन काउंसिल में भरपूर कामयाबी देगी, पर यकीन और इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी। आखिर में तमाम दोस्तों के वक्त का शुक्रिया और अल्लाह की जात हम सब की हामी और नासिर हो। वस्सलाम।